एक दिन हनुमान जी जंगल से गुजर रहे थे। रास्ते में एक छोटी बिल्ली उनका रास्ता रोककर खड़ी हो गई। हनुमान जी बोले, हटो, मैं श्री राम का दूत हूं। पर बिल्ली बोली, पहले मेरा खाना लाओ, तभी जाने दूंगी। हनुमान जी मुस्कुराए, पर जब बिल्ली ने उनके पैर पर पंजा मारा तो वे नाराज हो गए। उन्होंने अपनी पूंछ से हल्का झटका दिया और बिल्ली दूर जा गिरी। तभी उसे एहसास हुआ कि उसने प्रभु के भक्त को छेड़ दिया है। हनुमान जी ने उसे क्षमा किया और बोले, अहंकार सदा पतन लाता है।